एक कहानी के किरदार से, एक कहानी के किरदार से हमको मोहब्बत हो गई। फिर वो कहानी भी गुजरी कहानियों की फहरिस्त में खो गई। एक हम हैं जो उस किरदार को भूल नहीं पा रहे, एक हम हैं जो उस किरदार को भूल नहीं पा रहे, और एक वो जिसने निभाया वो किरदार, उसकी नई कहानी हो गई, उसकी नई कहानी हो गई। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। दिस इज राजन एज राज फ्रॉम सोशल अकाउंट्स। एक शायर संजीदा भी मजाहिया भी, चंद शायर और फिर एक गजल। उसके जिस्म की चाहत में हम दिल को भूल गए, उसके जिस्म की चाहत में हम दिल को भूल गए, जा पहुंचे दिल तक पहले सब कुछ कबूल गए, जा पहुंचे दिल तक पहले और सब कुछ कबूल गए। अब उसे कल के झूठ पर यकीन है, अब उसे कल के झूठ पर यकीन है, और वो आज के सच को भूल गए, और वो आज के सच को भूल गए। थैंक यू। जितने भी हैं रकीब मेरे परेशानी ये सबों की है, लबों पर उसके जो तिश्नगी है, वो तिश्नगी मेरे लबों की है, वो तिश्नगी मेरे लबों की है। एक गजल है चंद शायर। तुझसे पूछूं फिर या गुलाब से या फिर पूछूं जाके शराब से। एक का नशा और एक की खुशबू, एक का नशा और एक की खुशबू, कैसे आ मिले तेरे शबाब से। मेरी जबां पर तेरा ही जिक्र कभी खुद से कभी अहबाब से। गजलों में तुझे उम्दा लिखता हूं कभी फूलों से कभी महताब से। मैं तुझसे खफा तो नहीं हुआ पर सोच में पड़ गया तेरे जवाब से। मैं सहरा में भटका हुआ वो प्यासा हूँ, जो समझ दरिया मिला तुझ शराब से। बड़ी मुश्किल से सोया था रात, चौंक के उठ गया तेरे ख्वाब से। सादा सी बात ही तो कहता है तू राज, तू शायर है किसके हिसाब से। एक और गजल। मेरी गली के दरीचों की बस इतनी ही कहानी है, उसके आने के वक्त पर सब की सब खुल जानी है, उसके आने के वक्त पर सब की सब खुल जानी है। उसने भले मोहल्ले में किसी से बात भी ना की हो, मगर सबके पास उसकी दी हुई कोई एक निशानी है, और अगर कभी नजर उठाकर वो देख भी ले किसी को, तो उसने मोहल्ले में वो लंबी लंबी सुनानी है, तो फिर उसने मोहल्ले में वो लंबी लंबी सुनानी है। किसी एक को वो मिल भी जाए तो बाकी का क्या। किसी को इश्क यहाँ तो किसी को इंतजार जावेदानी है,
किसी को इश्क यहाँ तो किसी को इंतज़ार जावेदानी है, ये बात बेशक मेरे मोहल्ले की कही मैंने, ये बात बेशक मेरे मोहल्ले की कही मैंने, मगर हुस्न वालों की सल्तनत में हर रियाया की यही कहानी है, मगर हुस्न वालों की सल्तनत में हर रियाया की यही कहानी है। एक आखिरी मजाहिया, समझ आए तो हंसिएगा। उसका यूं अचानक किसी और का हो जाने से वो इंतहाई दुख में था, शोक में था। वो आई थी सब कुछ छोड़कर उसके पास शादी की रात, मगर वो आई थी सब कुछ छोड़कर उसके पास शादी की रात, मगर तब वो यारों के साथ बैंकॉक में था, तब वो यारों के साथ बैंकॉक में था। थैंक यू गाइस, थैंक यू वेरी मच।